ବାହାନାଗା ଭଳି ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା ପୁଣିଥରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସେତେବେଳେ ଦେଖିଥିଲେ ବାହାନାଗା, ଶୁକ୍ରବାର ଦେଖିଥିଲେ ବାହାନାଗାରେ, ଆଉ ରବିବାର ଦେଖିଲେ ବାଙ୍କୁଡ଼ାରେ। ତେବେ ଆଦ୍ରା ଖଡ଼ଗପୁର ରୁଟ୍ରେ ଘଟିଛି ଏଇ ଭୟଙ୍କର ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା। ସେଇ ଲୁପ୍ ଲାଇନ୍ରେ ସିଗ୍ନାଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଯୋଗୁଁ ଏ ଘଟଣା ଘଟିଛି। 6-7ଟି ବଗି ଲାଇନ୍ଚ୍ୟୁତ ହୋଇ ଓଲଟି ପଡ଼ିଛନ୍ତି। ତେବେ ଯାହା ଯେମିତି ବାହାନାଗାରେ ଘଟିଥିଲା ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ସେଇଭଳି ଭୟଙ୍କର ଦୁର୍ଘଟଣା ଘଟିଛି ବାଙ୍କୁଡ଼ାରେ। ତେବେ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ମାଳିକା ଗବେଷକ ପୋଲିନ ମେହେରି ପଣ୍ଡା କହିଥିଲେ ଜୁନ୍ ଆଉ ଜୁଲାଇ ମାସରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଅତୁହା କତୁହା ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା। ସେତେବେଳେ କହିଥିଲୁ, ଏବେ ଦେଖନ୍ତୁ ଯାହା କହିଥିଲୁ ସେସବୁ ସତରେ ରୂପାନ୍ତରିତ ହେଉଛି। ଲୁପ୍ ଲାଇନ୍ରେ ଠିଆ ହୋଇଥିଲା ମାଲଗାଡ଼ି, ଯେଉଁଠି ସିଗ୍ନାଲ ନଥିଲା ସତ୍ତ୍ୱେ ବି ଆଉ ଗୋଟିଏ ମାଲଗାଡ଼ି ଆସି ଗୋଟିଏ ମାଲଗାଡ଼ିକୁ ଧକ୍କା ଦେଇଥିଲା। 6-7ଟି ବଗି ଓଲଟି ପଡ଼ିଛି। ବହୁତ ଜୋରରେ ଗୋଟିଏ ଆବାଜ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଲୋକାଲରେ। ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ତ ମାଲଗାଡ଼ି ଭିତରେ ହେଇଛି ଏହି ହାଦସା। ଯଦି ପାସେଞ୍ଜର ଟ୍ରେନ୍ ଥାଆନ୍ତା ତେବେ ମଧ୍ୟ ଏଇଟା ପୁଣି ଥରେ ଗୋଟିଏ ବାହାନାଗା ଭଳି ଗୋଟିଏ ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥାନ୍ତା। ଜୁନ୍ 2ରେ ଘଟିଥିଲା ବାହାନାଗା, ଖାଲି ସେତିକି ନୁହେଁ, ତାପରେ ପରେ ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ କୋରାପୁଟରେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟିଏ ମାଲଗାଡ଼ି ଓଲଟି ପଡ଼ିଥିଲା। ଖାଲି ସେତିକି ବି ନୁହେଁ, ଯାଜପୁର ରୋଡ଼ ଠାରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଦେଖିଥିଲେ ଏଇ ଜୁନ୍ ମାସରେ ଯେତେବେଳେ ବହୁତ ଜୋର ପବନ ହେଲା, ଶ୍ରମିକମାନେ ତା ତଳେ ଲୁଚିଗଲେ, ଆଗକୁ ଗଡ଼ିଯାଇଥିଲା ଇଞ୍ଜିନ୍, 6 ଜଣ ଶ୍ରମିକ ପ୍ରାଣ ହରାଇଥିଲେ। ଖାଲି ସେତିକି ବି ନୁହେଁ, ଉତ୍ତରପ୍ରଦେଶରେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ହେଇଥିଲା ହାଦସା। ତେବେ ହାଦସା ପରେ ହାଦସା, ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା ପରେ ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଲା ଜୁନ୍ରେ। ବାକି ଅଛି ଜୁଲାଇ ମାସ। ତେବେ କ'ଣ କହିଥିଲେ ପୁଲିନ ମେହେରି ପଣ୍ଡା? ପ୍ରଥମେ ସେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖନ୍ତୁ। ଏବେ ସମୟ ଆସୁଛି ଯେତେବେଳେ କି ଏଇ ଟ୍ରେନ୍ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ସ୍ପେସିଆଲି ବହୁତ ହେବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଉ 24 ଏଇଠି ବେଳକୁ ଟ୍ରେନ୍ କି ହଉ କି ପ୍ଲେନ୍ରେ ହଉ, ଯାତ୍ରା କରିବା ବହୁତ କଷ୍ଟକର ବ୍ୟାପାର ହେଇଯିବ। ମାନେ ଟ୍ରାଭେଲଟା ହିଁ ମାନେ ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଡରିବେ, ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ, ଦୋକାନ ଡରିବେ। ଆପଣ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍ତୁ, ଜୁଲାଇ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅପେକ୍ଷା କରନ୍ତୁ କ'ଣ ହେଉଛି, ତାପରେ ଦେଖିବେ ଜୁଲାଇ ଜୁନ୍ ଜୁଲାଇରେ କ'ଣ ହେଉଛି। ଜୁନ୍ ତ ସଦା ସହଜ ଆସିଥିଲା, ଆଜି 10 ତାରିଖ ହେଇଗଲା ବୋଧେ, 10 ହଜାର ଦେଇ ଜୁନ୍ରେ ବେଶୀ ଜୁନ୍ 18 ପରଠୁ 8 ତାରିଖ ପରଠୁ ଗୋଟେ ଅଲଗା ଟର୍ନ ନମ୍ବର ୱାର୍ଡ଼ଟା। ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ଯାହା କହିଥିଲେ ପୁଲିନ ବିହାରୀ ପଣ୍ଡା, ଜୁନ୍ ଜୁଲାଇ ମାସରେ ଘଟିବ ତୁହାକୁ ଥିବା ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହେଇଛନ୍ତି ମାଳିକା ଭକ୍ତ ପ୍ରହଲ୍ଲାଦ ନାୟକ, ସବୁପ୍ରିୟ ପହଲି ବାବା। ବାବା ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ନମସ୍କାର। ତେବେ ବାବା, ସତରେ କ'ଣ ଆଗକୁ ସମୟ ଭଲ ନାହିଁ? ଏସବୁ ଶେଷ ସମୟର ଲକ୍ଷଣ ବାପା, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ। ମହାପୁରୁଷ କହିଛନ୍ତି ଶେଷ ସମୟ ଯେତେବେଳେ ଆସି ପହଞ୍ଚିବ ଏସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିବ। ରେଳ ଦୁର୍ଘଟଣା, ଗାଡ଼ି ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ, ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିବ। ଏସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁରେ ଯାଏ, ଏ ମହାପୁରୁଷ ବି ଲେଖିଥିଲେ ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ବହୁତ ଘଟିବ। ତେବେ ମାନେ କ'ଣ, ଶେଷ ସମୟ ଯେତେବେଳେ ଯେତେ ପାଖେଇ ଆସିବ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ସେତେ ସଂଖ୍ୟା ସେତେ ବଢ଼ିବ, ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲିବ? ହଁ ବାପା, ଆଚ୍ଛା, ବହୁତ ବଢ଼ି ବଢ଼ି ଚାଲିବ। ଏମିତି ଲୋକମାନେ ଭୟଭୀତ ହେଇଯିବେ ଗାଡ଼ି ଘୋଡ଼ାରେ ଯିବା ପାଇଁ। ହଁ, ଲୋକମାନେ ତ ଭୟଭୀତ ହେଲେଣି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖନ୍ତୁ ଜୁନ୍ ମାସ ଭିତରେ, ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଟାଇମ୍ ଲାଇନ୍ ଦେଲି, ଜୁନ୍ 2ରୁ ଆଜି ହେଲା 25, ତା ଭିତରେ ବୋଧେ 7-8ଟି ବଡ଼ ବଡ଼ ଧରଣର ଟ୍ରେନ୍ ଆକ୍ସିଡେଣ୍ଟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଲାଣି। ଲୋକମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଟ୍ରେନ୍ରେ ଯିବାକୁ ଡରୁଛନ୍ତି, ପ୍ଲେନ୍ରେ ଯିବାକୁ ଡରୁଛନ୍ତି, ବସ୍ରେ ଯିବାକୁ ଡରୁଛନ୍ତି। ବାପା, ଏଗୁଡ଼ା ତ ଘଟିବ, ଏଇଟା ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ମହାପୁରୁଷ ଲେଖିଥିଲେ, ଆଉ ଏଇଟା ତାଙ୍କର ତ ମିଥ୍ୟା ନୁହଁ, ସେ କହିଥିଲେ ଏଗୁଡ଼ାକ ସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ। ସେ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁରେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ, ଏଇ ଯେଉଁ ଟ୍ରେନ୍ ଦୁର୍ଘଟଣା ହେଉଛି କି ଗାଡ଼ି ଦୁର୍ଘଟଣା ହେଉଛି, ବହୁତ ଲୋକ ମରିଥିଲେ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ। ଏଗୁଡ଼ାକ ମହାପୁରୁଷ ଲେଖିଥିଲେ ଶେଷ ସମୟକୁ ବହୁତ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିବ, ସେଇଆ ଘଟୁଛି ଆଉ କ'ଣ ଅଛି। ଆର ପୂର୍ଣ୍ଣଚ୍ଛେଦ ପଡ଼ିବନି? ଆର ପୂର୍ଣ୍ଣଚ୍ଛେଦ ପଡ଼ିବ, ଯେତେବେଳେ ଶେଷ ସମୟ ସରିଯିବ ଆର ପୂର୍ଣ୍ଣଚ୍ଛେଦ ପଡ଼ିବ, ଶେଷ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏମିତି ଚାଲିଥିବ। ବାବା, ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ କାହିଁକି ହୁଏ? ବହୁତ ପାପ ଭାର ହେଇଗଲେ ପୃଥିବୀରେ ଏସବୁ ଅକାଳ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟେ, ବଢ଼ି ଚାଲେ। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଘୋର ପାପ, ଘୋର ଅନ୍ୟାୟ, ଘୋର ଅତ୍ୟାଚାର, କଳି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବିସ୍ତାର କରିଛି ତାର ନିଜ ରୂପକୁ, କାୟା ବିସ୍ତାର କରିଛି, ପୁରା କାୟା ବିସ୍ତାର, କେଉଁ ଦ୍ରବ୍ୟ ଉପରେ କେଉଁ ଜିନିଷ ଉପରେ ତାର ଦୃଷ୍ଟି ନାହିଁ ବୋଲି କେହି କହିପାରିବେ। ତେଣୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ କଳି ଯେତେବେଳେ ଯିବାକୁ ଗୋଟେ ଦୀପଟା ଲିଭିବାକୁ ବସେ ସେଥିରେ ଖୁବ ଜୋର ଜଳିବ। ବାବା, ଏଇଟା ବି ଫ୍ୟାକ୍ଟ, କାହିଁକି ନା
जो सब कथा आम कभी शुणीना से सब घटना शुणा मिलू जब आखि देखी ना कान शुणी ना से सब घटना सामने को आसुच्छे सी तो शेष समय सब लक्षण यही घटवी हम आपको केवे जान कि मनरे कल्पना भी करन ये गोटा घटवीमिया सब घट ये महापुरुष अकाल मृत्युर लक्षण महापुरुष लिखिं अकाल मृत्यु कड़ी असह बेलू बहुत घट बाबा मे मस जून मस असह खरा तापर देखु एवं तांगे ट्रेन दुर्घटना बस एक्सीडेंट तो मैंने शांति टे निश्वास भी कहीं मारिपारे बापा महापुरुष लिखिं ऋतु परिवर्तन हम ये जो बर्तमान ऋतु परिवर्तन हो आसला मनीष दुईट ऋतुर अनुभव कर गोटे वर्षा एवं गोटे खरा आउ सेकेंड ऋतु किसी नत दुईटा ऋतु को अनुभव कर से जानवा जुग बेस समय खूब कम समय भितर कम दिन भितर ध्वंस पार गोटे जेनेसन पर जो छा ऋतु से छटा ऋतु को अनुभव कर दुटा ऋतु अनुभव कर ये सरीगला छस भाई सबूक ऋतु आसीज ते बाबा मत आगे कथा कहतु ये जो बांकुड़ा रेल हादसा रेल दुर्घटना कथा मुझे बर्तमान तदंत चली रेलवे मंत्रालय पक्षर बर्तमान कौन से स्पष्टीकरण आसीनी मु कहवा कथा जो विज्ञान ये आगे आगे चली सिग्नल रे त्रुटि देखा दूची ट्रेन आसी ट्रेन को बाड़े दूँ मनीष तैयारी जंत्र बेल पड़े से कम दब ना शेष आगुरी मानुआल होता एवं केतक समय ऑटोमेटिक केतक जगह ऑटोमेटिक सिस्टम भी है जो ऑटोमेटिक सिस्टम इनस्टॉल करा टेस्ट कर टेस्ट ओके आम दे सिग्नल हाँ कम कर तेरे गाड़ी चलाओ तापर भी त्रुटि केमी हो बापा से गुड़ा पूरा जंत्रपाती सब ठीक कम दब नमिका समय आसते ठीक थे भी से त्रुटि घटे से जंत्र सबुजाक तो जंत्र दुनिया में जिते गुड़ा जंत्र तैयारी माराणास्त्र नगे कि सब अचल हे कहीं कम देवे ना जी जिते प्रकार क्षेपणास्त्र रखी थो जी जिते प्रकार बम रखी थो से सब अचल हम किसी कम दबा गोटे कथा देखो आज सीना मालगाड़ी मालगाड़ी भितर दुर्घटना घटला जदि गोटे पैसेंजर ट्रेन था सतटा बगी उल्टी बहुत लोग मरी था पुण थे से जो लोक मरीचे से अनुसार मरी था हाँ पाखापाखि से लोक पुणी मरी था जेहेतु आमर जगन्नाथ मंदिर नकारात्मक संकेत गुड़ाक देखा से नकारात्मक संकेत लक्षण हूँ पृथ्वी प्रति विपद तेणु विभिन्न प्रकार देश मानक विपद घटी चली घट आप देखे बाबा पहंडी समय जो भाई व्यतिक्रम देखा मिलला महाप्रभु ढली पड़े गोटे डाण पार्श को तो कहीं कई लोक कहीं कई गवेषक यटा लिंक कर कि दक्षिण पार्श्व को जगन्नाथ महाप्रभु ढली पड़े आउ भारतर दक्षिण पार्श्व सब सर्वाधिक बर्तमान क्षति हे साउथ ओडिशा साउथ इंडिया क्या कह जहाँ कहते ठीक आमर चकड़ा मड़ाण में महापुरुष कथा लिखी गोटे पार्श्व दबी गोटे पट उठी ये पुणी कौ कारण हम कि उल्कामाड़ हम ना कौन केमी मु भावुची ये कौन से गोटे धक्का हम कि अच्छा धूमकेतु बा उल्का धक्का गोटे हम धक्का हेले से किसी पट दबिज ना दबिब केम से समय आसुच सी से कथा जान केमी कर तेणु जहाँ भी हम किए जान जहाँ भी हूँ ये जो जगन्नाथ अच्छा आंकरी कलेवर भितर ए दुनिया किसी ना कि जेनेसन पर चौतरीश कारण ये जगन्नाथ को बेपार नगे ये जगन्नाथ तर आकचुअली जी हवा कथा जमी रूप हवा कथा आप लक्ष्य करतु जे जगन्नाथ जो रूप धारण कर से रूप था शांत रूप ये रूप हूँ उग्र रूप देखा उग्र तेणु आंकरी पीरियड सबकि घटी बापा
आई दिव्यसुंत से दिव्यसुंत बेस वर्ष बचे बयस ही आसला पीरियड को ये माँ प्रभुंर कलेवर सब पखापाखी आस महम्मद लिखी थे 14 शताब्दी पर दुनिया ध्वंस अभिमुख हम जीशु लिखी थे जेरुजलम जो शत्रु आबद रही 1966 मसीह से शत्रु आबद ते जानवे जुगर समाप्ति बेल अच्छा। आ महापुरुष मैंने सब प्रमाण भी देखर सब लेखा अनुसार ये भी शेष बेलर लक्षण सब आसीगला अकाल कुहुड़ी माड़ आस दिन दीपर में कुहुड़ी कुआ तो अकाल हो माड़ आस जानवु राम खूब निकट बेल हो गला आस डेरी नुह तेरे ये सब घटना घटू तार संकेत सब दौर कौन मालिकार जो लेखा अच्छी जे कि कल कारखाना काम कर बंद करदे वैज्ञानिक जंत्र सब काम कर बंद कर सब अचल पावर स्टेशन अचल कटिंग सिस्टम डैमेज हम सब मोबाइल हाथ रखना रही सब सतरे मानते मनुष्य गोटे पैसा लगे दूसरी भी सब जिन अचल निश्चिंत हम कारण महापुरुष एक लिखी बर्तमान विज्ञान कहला सौर झड़ जदि हम सब सैटेलाइट कटिज देखुची सौर झड़ हम सूर्य कड़ा सृष्टि गोटे सूर्य खंडे बाहर की आगे सूर्य बुलला विज्ञान भी कथा कहे एवं विज्ञान कह भर कि मान सूर्य भितर गोटे किसी ऋषि बसला भाया देखा मिलूँ पूर्वर कहता विज्ञान ताकि ओंकार ध्वनि शुभुची तेरे तार साउंड भी रेकर्ड तेरे एगुड़ाक सब जेहेतु हूँ से समय बापा आसी पहुँचला अच्छा आसी डेरी नुह बेरी ना कि मनुष्य मानक चेतना समाज को एतिक चेतना तुम्हें सत मार्ग सत पथ सत विषय भगवान को चिंता कर जे आम सत मार्ग सत पथे जावाई कि आम पाई शास्त्र दर्पण रूप से आमको रखीदे आम पाखे आम जी व्यवहार खराब करवा आम फल भोग कर पाटा को जी तुम पालुच ताक ठीक मार्ग में जब संस्कारित न कल से पिला तुमको चोट मार बेल पहले तुम बाड़ब बेल पहले तुमको चोरी मार ठीक तेना शास्त्र हूँ से शास्त्र आम गोटे दर्पण मुहटा को जमी देखती दर्पण शास्त्र हूँ गोटे लोचन बा दर्पण जी आम से दर्पण को भांगी दबा मुझे देखा देखा देखिपर ना अंध हो जा महापुरुष ये सब शास्त्र को सब आग को आनी कहीं ना छोट नीच धरण जातिस्थ लोक मैंने शास्त्र पुराण किसी जानु न तेणु महापुरुष जो आसी पहुँचिले देखिले एम कि शास्त्र जानूना कौन सी जिन तेणु महापुरुष तक लोचन को आनेपरी मानक मिसी तक सिद्धअस्था कर ज्ञान कर ज्ञान शास्त्र गुड़ा लिखी तेरे छाड़देगली से शास्त्र को मैंने पढ़ी महाज्ञानी परिणत है तेणु शास्त्र गोटा है लोचन आम जदि से लोचन को ग्रहण न करा तो आम जहाँ भोग करने कथा भोग कर कितु मु कहूँ बापा मुझे शास्त्र कथा कह बाबा तुम सत्मार्ग सत्पथरे चल देख फेर दुनिया के शांति जेटे गोटे विपद आसुना कहीं जमी असुविधा आसुना कहीं से प्रभु तुमको रक्षा करेंगे तुम्हें जी ताकि समर्पित हो बट एक जिते आप चिले कहले भी लोक तो लाइक दुष्ट मैंने कान बंद कर दे बापा भक्त मैंने कान खोला कर जी रहा कथा रे जीवा कथा जीव तेना भक्त मानकर किसी हम असुविधा हम ना अच्छा अगोगोड़े कंटा बाजि कंटा बाजि ना अच्छा जमीतिया विपद आसुना कहीं से प्रभु से पहुँचे प्रभु आविर्भाव हो भक्त पाखे भक्तर दी थोबा लुअरे
सारा संसार जड़ी जीव अच्छा से ही भाई भक्त हवा दरकार समर्पित भाव हवा दरकार कई भक्त उपरे किछि ठीक ठीक मोर संसार ध्वंस ही जाओ किंतु भक्त को मोर किछि ना असुविधा बने ठीक ठीक बहुत बढ़िया तो बाबा आपन को पुनः थरे हम चैनल तरफ अनेक अनेक धन्यवाद सब थर बड़े एथर मध्ये खूब सुंदर वार्ता देले भक्त मन को तेज आपण मैंने बर्तमान शुणुंट मालिका भक्त प्रहलाद बाबा को सबरप्रिय पहली बाबा को तेज बाबा कहीगले जिते बाधा विपद आसिले भी भगवान तर भक्त को रक्षा करेंगे तेज बाहनागा भली बांकुड़ा देखा मिली भयंकर रेल दुर्घटना पश्चिम बंगर बांकुड़ा घटी यही भयंकर रेल दुर्घटना आद्रा आ खड़गपुर मध्य जो रेल रूट रही भितर घटी यही दुर्घटना प्लाटफर्म आउ सिग्नल रूम मध्य क्षतिग्रस्त हो बाबद रेलवे तार तदंत जारी रखी वर्तमान सुधा रेलवे पक्षर कौन स्पष्टीकरण आसीना पूर्वर मध्य आम गोटे वीडियो रे कहीलु जे कि पूर्वर मध्य मालिक गवेषक पुलिन पंडा कहते जे कि जून और जुलाई मास भल ना दुई मास रे अनेक किसी रेल दुर्घटना घटव कही पूर्वर डिस्क्रिप्शन बॉक्स अच्छे लिंक प्रथम आप देखते वीडियो तापर आप पूर्वर मध्य मालिक गवेषक पुलिन पंडा कही जून और जुलाई मास रे भयंकर रेल दुर्घटना हेबो आउ वर्तमान देखु जून जुलाई मास जून मास चली आउ आखि पुणी देखिला गोटे बाहनागा भली गोटे बहुत बड़ रेल दुर्घटना मालगाड़ी भितर है रेल दुर्घटना तबे वर्तमान प्रश्न उठू जदि पैसेंजर ट्रेन सामने था तबे मध्यम बाहनागा भली गोटे बहुत बड़ दुर्घटना आम देखि था तबे सतोटी बगी ओलटी पड़ी वर्तमान एगारटी ट्रेन को कैंसल कर दि जाए रेल चलाचल बाधाप्राप्त हो तेब ए संपर्क आज चर्चा सांग जोड़ी मालिका भक्त पहली बाबा स्टॉप कर दे।